जानिबा जी आपणकर मंटिकप विषय मंटिकप लिबोसिटी मंटेलिकास्ट गोटे आप एंटीहिस्टामिनिक गोटे लिकोटर एंटागोनिस्ट मुख्यतः कौन कंडीशन आप व्यवहार करेंगे रनिंग नोज नाकरू बारंबार पानी बाहर छिंक हो बारंबार ठंडा हो डस्ट एलर्जी समय बाहर बुली आसला आपको बारंबार अनवरत छिंक हो सब कंडीशन रे आप मंटिकप टैबलेट सन्ध्या खाली पेट ने आवश्यक हेले किसी एंटीबायोटिक एवं आप ठंडा औषध सहित आप डिसेबिलिटी खाईपारे किंतु मन रखिए मंटिकप बहुत चीप या सन्ध्या खाली पेट खाइले जो बारंबार ठंडा हो ना किंतु जो डस्ट एलर्जी आप मास्क पिंधे जहाँ बारंबार ठंडा हुए से जगिबे आप देहर इम्यूनिटी बूस्टअप करूँ विटामिन सी खातु किंतु मंटिकप खाइला आप हल्का निद लगी पारे।